خواتین و حضرات، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا نیا چینل ناولستان سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں، وہاں ملیں گے آپ کو اسلامی اور تاریخی ناولز۔ چینل کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ دیکھتے رہیے ناولستان اور اردو داستان۔ یہ سب کیا ہے؟ وزیر داخلہ نے میز پر مکہ مار کر کہا، یہ کھلی بغاوت۔ کھلی بغاوت تم سمجھ رہے ہو نا؟ جی نہیں، یہ بغاوت نہیں۔ سری نگر کے ڈپٹی کمشنر پردیسی نے جواب دیا، میں قانون و ضابطے کے دائرے میں رہ کر بات کر رہا ہوں۔ شبیر احمد شاہ کی گرفتاری کشتواڑ کے علاقے رام بان سے عمل میں آئی ہے، لہٰذا میں نظر بندی کے احکام جاری نہیں کر سکتا۔ اننت ناگ کا ڈپٹی کمشنر بھی کہتا ہے یہی سر، موہن لال نے منمناتے ہوئے کہا۔ میں سب کو معطل کر دوں گا۔ وزیر داخلہ کی کھوپڑی جل اٹھی۔ سب کو؟ اس نے دھاڑ کر کہا۔ مقبوضہ حکومت کی یہ بہت بڑی ناکامی تھی۔ دو اہم ترین ڈپٹی کمشنروں نے وارنٹ پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ دوسری طرف ایڈوکیٹ جنرل نے واضح طور پر مطلع کر دیا تھا کہ وہ اس کیس میں عدالت کے روبرو پیش نہیں ہو سکیں گے، کیونکہ ان کی ٹانگ میں سخت درد ہے اور اسی درد کے باعث انہیں بخار چڑھا ہوا ہے۔ اس صورتحال کے بعد ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل سے رابطہ کیا گیا تو ان کے گھر سے معلوم ہوا کہ وہ ایک گھنٹہ قبل اپنے رشتے کی دادی کا انتقال کا سن کر الہ آباد چلے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، دفع ہو جاؤ تم لوگ، وزیر داخلہ نے کھڑے ہو کر کہا، مجھے تم میں سے کسی کی بھی ضرورت نہیں، تم سب بزدل اور نااہل ہو۔ ڈپٹی کمشنر سری نگر نے وزیر داخلہ کے کمرے سے نکل کر مسکراتے ہوئے اپنے گارڈ کی طرف دیکھا اور سرگوشی کے انداز میں کہا، بڈھا پاگل ہو گیا ہے، ہمیں الو بناتا ہے، کرے کوئی بھرے ہم۔ کیوں میاں، ایسا پہلے کبھی ہوا ہے؟ ہوا تو پر آئندہ نہیں ہو سکے گا سرکار، گارڈ نے بھی ہنس کر جواب دیا۔ ویسے پنجرے میں پرندے کا کیا حال ہے؟ وہ تو جوان شیر ہے شیر، ڈپٹی کمشنر پردیسی نے جھرجھری لے کر کہا۔ ساری ایجنسی اسے چھوڑ کر بھاگ نکلی، راہ والے بھی اس سے پوچھ گچھ کی ہمت نہیں کر سکے۔ اب یہ بڈھا سارا کیس ہمارے سر مڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ نہ بھائی نہ، شہر والوں کے تیور ویسے ہی خراب ہیں۔ میرا خیال ہے کہ گھنٹے ایک گھنٹے میں مجھے کرفیو کے نفاذ کا حکم ملنے ہی والا ہے۔ تم اکیلے ہو؟ زین الدین نے زیر لب مسکراتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، سکندر چوکھٹ پر اس طرح جم گیا جیسے زین الدین کو آخری سانس تک اندر نہیں آنے دے گا۔ اسے حیرت تھی کہ زین الدین بیرونی احاطے کا تالا کس طرح کھول سکا۔ اس احاطے کے بعد مزید دو مقفل دروازے تھے جن کی چابیاں صرف انتہائی بااعتماد افراد کے پاس تھی۔ یہ مکان ٹیپو کے والد عبداللہ کا تھا اور ایک سال سے سکندر کے زیر استعمال تھا۔ تو وہ ابھی نہیں آیا جو تمہارا شیر ہے؟ زین الدین اب بھی مسکرا رہے تھے۔ تم کس کی بات کر رہے ہو؟ سکندر کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزر گیا۔ ٹیپو، انسپیکٹر نے سرگوشی کی۔ تم کون ہو؟ سکندر کی کنپٹی پر ایک رنگ بار بار پھولنے لگی۔ ملنگ بابا۔ میرے خدا، سکندر سحر زدہ آواز میں پیچھے ہٹتا چلا گیا۔ وہ زین الدین اندر آ کر صوفے پر ڈھیر ہو گئے۔ میری اس سے فوراً بات کراؤ سکندر، ابھی۔ اس بار زین الدین نے ملنگ بابا کے انداز میں بولنے تھے۔ میں اسے ہر نمبر پر ٹرائی کر چکا ہوں، لیکن آج پہلی بار کہیں نہیں ملا۔ سکندر نے واکی ٹوکی آن کر کے فوراً ہی اس کے حوالے کر دی۔ وہ دونوں کی گفتگو سن سکتا تھا۔ بابا، دوسری طرف سے ٹیپو کی حیرت زدہ آواز سنائی دی، آپ وہاں کس طرح پہنچ گئے؟ بڑے بابا نے تین چابیاں بہت پہلے میرے حوالے کی تھی، انہی کا استعمال کر کے۔ میری بات غور سے سنو لڑکے، میرا نام زین الدین ہے، انسپیکٹر زین الدین، اور اب مجھے یہ پرواہ نہیں کہ میری پول کھل جائے گی، لہٰذا حسب الحکم خود کو تم پر ظاہر کر رہا ہوں۔ اگر تم سے فون پر بات ہو جاتی تو میں یہاں ہرگز نہیں آتا، لیکن بات بہت ضروری تھی۔ کل ہڑتال کے دوسرے دن سرکار پیپلز لیگ اور مسلم متحدہ محاذ کے درمیان ٹکراؤ کرانے کی کوشش کرے گی۔ سازش یہ ہے کہ کل تمہارے اجلاس کے بعد پیپلز لیگ کے مزید کارکن پکڑے جائیں گے اور یہ اعلان کر دیا جائے گا کہ مسلم متحدہ محاذ والوں نے مخبری کی تھی۔ اس کا واحد مقصد یہ ہے کہ تم لوگوں کا اتحاد بننے سے پہلے ہی ٹوٹ جائے۔ اس سازش کی ایک کڑی کے طور پر آج کسی وقت مسلم متحدہ محاذ کے دفتر پر پیپلز لیگ کے جھنڈے لیے ہوئے درجنوں افراد سید علی گیلانی کے خلاف مظاہرہ کریں گے، ممکن ہے پتھراؤ بھی کریں۔ اس طرح ہر طرف افراتفری پھیل جائے گی، دونوں گروپوں کے حامی آپس میں لڑ پڑیں گے، یوں عوامی رد عمل کا رخ پولیس اور سرکار کی طرف سے ہٹ جائے گا۔
शुक्रिया बाबा साहिब, टीपू ने बमुश्किल जवाब दिया। हम इस साजिश को नाकाम बनाने की कोशिश की हर मुमकिन कोशिश करेंगे, मगर आप ये बात सिकंदर से भी कर सकते थे। मैं तुम्हारी आवाज भी सुनना चाहता था मेरे बच्चे। जैनुद्दीन की आंखें नमनाक सी हो गई। तुम्हें पता है कि मैंने तुम्हें जवान होते हुए देखा है। तुमने 3 दिन हुए आखिरी बार मुझसे बात की थी। अच्छा छोड़ो इन बातों को, लो सिकंदर से बात करो। ओके टीपू, तफसीली मुलाकात पर बात होगी। सिकंदर ने मजीद कुछ कहे बगैर बात खत्म कर दी। इसका जहन बहुत तेजी से काम कर रहा था। इसने जैनुद्दीन की तरफ देखे बगैर कोई नंबर मिलाया और बहुत तेजी से कहने लगा, तुम लोग फौरी तौर पर अपने पॉइंट्स छोड़कर कम से कम 1 दर्जन अफराद मुस्लिम मुत्तहिदा महाज के दफ्तर भेज दो। गलियों की नाकाबंदी करा दो। वहाँ चंद जमीर फरोश पीपल्स लीग के झंडे लेकर मुखालिफाना मुजाहरा करना चाहते हैं। मस्जिदों से ऐलान करा दो कि हुकूमत ने ये साजिश तैयार की है ताकि अवाम का इत्तेहाद कायम ना हो सके। ये भी इंतबाह कर दो कि जिस किसी ने भी इस तरह के मुजाहरे करने की कोशिश की वो अवामी कहर का सजावार होगा। मुस्लिम जाबाज फोर्स के साथियों को भी सारी सूरत हाल बता दो, तुमसे यकीनन तआवुन करेंगे। ठीक है ना? ओके, खुदा हाफिज। रिसीवर रखने के बाद ही सिकंदर ने जैनुद्दीन की तरफ देखा। आपके हम पर बहुत एहसानात है बाबा, लेकिन आज का एहसान हम पर नहीं पूरी कौम पर किया है आपने। अरे कुछ नहीं, जैनुद्दीन शफकत से मुस्कुरा दिए। तुम्हें पता है कि आज मैं कितना खुश हूँ। आज मैंने तुम्हें देखा है तुम्हारे हकीकी अंदाज में। अब्दुल्ला साहिब कहा करते थे कि सिकंदर बरवक्त और दुरुस्त फैसले करता है, ये आज मैंने खुद देख लिया। मेरी आंखें बहुत मुबारक हैं जिन्होंने तुम जैसे नौजवान की ज़ियारत की है। मैं बहुत खुश हूँ। मैं भी बहुत खुश हूँ जनाब, सिकंदर ने जवाब दिया। आज मेरी आंखों ने इस अजीम शख्सियत को देख कर नूर हासिल किया है जो अंधेरों में हमारे लिए चिराग रखती है। जैनुद्दीन इसका शाना थपकाने लगे, तभी टेलीफोन की घंटी फिर बज उठी। सिकंदर सुनता रहा और चंद लम्हों बाद इसने रिसीवर रख दिया। खैरियत? जैनुद्दीन ने पूछा। जी हाँ, ये इतना मिली है कि पूरे शहर में कर्फ्यू ये लगा दिया गया है। ओह, जैनुद्दीन चौंक पड़े। इसका मतलब है वो शोडून की तैयारी कर रहे हैं लड़के? जी हाँ, अब तक 6 शहरी शहीद हो चुके हैं। इन शहादतों के बाद जब हमारे लोगों ने पुलिस का ताकुब शुरू किया तो अब कर्फ्यू लगा दिया गया है। कर्फ्यू का मकसद सिर्फ एक है सिकंदर, सिर्फ एक, वो ये कि गुंजानाबाद इलाकों में गिरफ्तारियां की जा सके और मुजाफात में मजीद कुमक भेजी जा सके। तुम लोगों को बहुत होशियार रहना होगा। आप दुआ कीजिए, हमारी तैयारियां बहरहाल मुकम्मल हैं, सिकंदर ने जवाब दिया। जैनुद्दीन कुछ सोचते रहे, फिर उठे और उन्होंने सिकंदर की पेशानी चूमी। इसके बाद वो कुछ कहे बगैर वहां से चले गए। सिकंदर खाली चौखट को देखता रहा जहां चंद लम्हे कबल वो जैनुद्दीन को दुश्मन समझकर घूरता रहा था। अब्दुल रशीद जरगर ने जोरदार चीख मारी तो हंटर वाला घबराकर पीछे हट गया। ये बहुत जोर से चीखने लगा है जलालुद्दीन, हंटर वाले ने बेबसी के साथ कहा। अरे ये तो इसकी पुरानी आदत है, जलालुद्दीन बोला। इस वक्त अब्दुल रशीद की हालत बहुत अबतर थी। इसके जिस्म के सारे बाल उखड़ चुके थे जिस पर सैकड़ों नन्हे नन्हे सुर्ख सुराख थे, ऐसे जैसे सुर्ख चूंटियां हों। आज राजबाग के इंटरोगेशन सेल में इसका 40वां दिन था। पुलिस वाले तमाम तर तशद्दुद के बावजूद इसकी जुबान नहीं खुलवा सके थे। चलो तुम शुरू हो जाओ, अभी 30 हंटर बाकी हैं, जलालुद्दीन ने हुक्म देने वाले अंदाज में कहा। रहने भी दे यार, हंटर वाला बोला, इसमें बाकी क्या रह गया है। जलालुद्दीन कुछ सोचता रहा, आखिर इसी को हार माननी पड़ी। वो हंटर वाले के साथ बाहर निकल गया जहाँ एक कमरे में नोल टेलीफोन पर किसी से बात कर रहा था। इसकी बात सुनकर दोनों ही इस नतीजे पर पहुंचे कि अब्दुल रशीद जरगर का इस अजियत खाने में आज आखिरी दिन है। नोल ने रिसीवर पटक कर इनकी तरफ देखा। इसके चेहरे पर गुस्सा साफ तहरीर था। कुछ बोला वो? इसने गुर्रा कर पूछा। नहीं, जलालुद्दीन स्टूल पर बैठ गया। अब तो वो भी जरगर के सामने शिकस्त तस्लीम करने पर मजबूर था। तब फिर इसे तैयार करो। वो नहीं बोलता जनाब, जलाल ने कहा। बकवास मत कर उल्लू के पट्टे, नोल ने चिल्लाकर कहा। मत बोलने दे इसे, आज किसी वक्त गाड़ी आएगी और इसे जेल ले जाएगी। किसी वकील ने जरगर के बारे में हमसे भेजा का मुकदमा दायर कर दिया है। चलो साहिब, जान तो झूठी इस हठ धर्म से। वाकई बड़ा जिद्दी निकला वो। नोल ने भी एक तवील सांस लेकर शिकस्ता अंदाज में सर टिका दिया।
बहुत हट धर्म है वो। अब्दुल रशीद जरगर को इंटरोगेशन सेंटर से जेल लाया गया तो मारे खुशी के इसकी आंखों में आंसू आ गए। राजबाग से जू ही गाड़ी बचवाड़ा और शिराज सैनमा के इलाकों से गुजरी तो इसे यकीन आ गया कि वो अजियत खाने से निजात पाकर जब जेल ले जाया जा रहा है। जरगर ने जब गुजरे हुए दिनों के बारे में सोचा तो कांप उठा। जेल के अहाते में पहुंचते ही हर तरफ नारे सुनाई देने लगे। वो ठटक कर रुक गया, मगर इसे किसी ने आगे की जानिब धक्का दे दिया। चलता रहे, अकब से किसी ने डांट पिलाई तो वो चलता रहा, लेकिन हर कदम पर इसे नारे सुन सुन कर नई ताकत मिलने लगी, नई तवानाई का एहसास होने लगा। पूरी जेल पाकिस्तान जिंदाबाद, भारत का जो यार है गद्दार है गद्दार है के नारों से गूंज रही थी। जरगर ने ये नारे हुकूमत खाने की जिंदगी के दौरान कई बार दिल ही दिल में लगाए थे, लेकिन आज कई हफ्तों बाद वो इन्हें सुन भी रहा था। इसे ये भी अंदाजा बहरहाल नहीं था कि गुज़श्ता हफ्ते पूरी वादी में कितनी जबरदस्त हड़ताल हो चुकी है। हॉल्ट, मां ने एक तरफ से किसी की ललकार सुनाई दी। जरगर जहां था वहीं जम गया। इसे धक्का देने वाले ने भी इस बार धक्का नहीं दिया। तैयारी करो, ये आवाज एक बदशक्ल शख्स की थी जो असिस्टेंट सुप्रीटेंडेंट की वर्दी में था। इस कैदी को कहां ले जा रहे हो? कोने में बिठा दो इसे। अब ये जुमला मुकम्मल भी नहीं हुआ था कि जेल का सायरन अपनी करख्त आवाज में गूंजने लगा। सिपाही और अफसर कतार बनाकर तेजी से जेल के अंदरूनी हिस्से में जाने लगे। वो सब मुसल्ला थे और दौड़ते हुए बंदूकें भी लोड कर रहे थे। जरगर के जिस्म में खौफ की सर्द लहर सरायत कर गई। पाकिस्तान जिंदाबाद, ये नारा इस मर्तबा पूरी कुव्वत से लगाया गया था। जेल की दीवारें थर्राने लगी, बंदूक बरदारों के चेहरे सुस्त गए। जिंदाबाद, जरगर ने आहिस्ता से कहा। इसके खूनालू चिपके हुए होंठ हिले तो जख्मों से पपड़ी हट गई, होंठों से फिर खून बहने लगा। जिंदाबाद, जरगर ने फिर कहा, इस नारे को दोहराया, फिर इसका जिस्म जोर से कांपने लगा। जिंदाबाद, वो चिल्लाया, पाकिस्तान जिंदाबाद। ये इसकी अपनी आवाज थी, ये आवाज इसने कई हफ्तों बाद सुनी थी। इसे इसी लम्हे याद आया कि वो बोल सकता है, नारे लगा सकता है। इसके दोनों हाथ हिलने लगे, जिस्म थर्राने लगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, वो पूरी कुव्वत से चिल्लाया। इसी वक्त जिंदाबाद के नारे अंदर से फिर गूंजने लगे। इस बार वो सायरन की करख्त आवाज पर गालिब आ गए थे। जरगर दीवानावार रक्स करने लगा। हॉल्ट, जरगर के थिरकते हुए पैर और लहराते हुए हाथ अकब से ललकार सुनकर थम गए। इसने पलटकर देखा, एक सिख कांस्टेबल अपनी राइफल सुनते इसकी तरफ बढ़ रहा था। इसके चेहरे पर बरहमी थी और आंखों में नफरत। क्या बात है? अब्दुल रशीद जरगर ने अजीब से अंदाज में पूछा। यहां नाचने का आर्डर नहीं, कांस्टेबल ने गुस्सीले लहजे में जवाब दिया। चलो अंदर चलो, कांस्टेबल राइफल की नाल से टोका देकर बोला। रशीद इसके आगे चलने लगा, लेकिन पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे अब भी इसके कानों में रस खोल रहे थे। अंदर मुख्तलिफ कागजात पर अब्दुल रशीद के दस्तखत लिए गए, उंगलियों के निशानात हासिल किए गए और फिर इसे एक अहाते की तरफ ले जाया गया। नारों का शोर अब बढ़ रहा था, लेकिन नाराजन हुजूम अभी तक नजर नहीं आया था। नारे लगाने वाले कौन है हवालदार साहिब? जरगर ने जानबूझकर एक कांस्टेबल को हवालदार कहा तो घनी दाढ़ी में छुपे हुए लब इस तरह खींचे जैसे कांस्टेबल मुस्कुरा रहा हो। तुम्हारे ही लोग हैं, राइफल बरदार ने जवाब दिया। और ये सायरन क्यों बज रहा है? इसलिए कि कैदियों को काबू में रखने के लिए खुसूसी स्क्वाड बैरकों तक पहुंच जाए। तो क्या वो कैदियों को मारे पीटेंगे? श्रीनगर जेल में अभी तक इस किस्म का कोई वाकया नहीं हुआ, कांस्टेबल इस बार हंस पड़ा। खुसूसी स्क्वाड वाले नारे लगाने वालों के साथ दीवार बनाकर खड़े हो जाते हैं ताकि वो बैरकों से बाहर न निकल सके। ये खेल देर तक जारी रहता है और फिर खत्म हो जाता है। जरगर को बैरकों की गेट पहुंचकर ऐसा लगने लगा जैसे हर तरफ से खुशबू आ रही हो। आसपास फूलों के कुंज ना थे, इसी सबब इसे खुशबू पर हैरत हो रही थी। वैसे इसका दिल कह रहा था कि ये मुजाहिदीन के जिस्मों से फूटने वाली खुशबू है और ये के अब जल्द ही वो मुजाहिदीन से मिलने वाला है। तभी अचानक इसकी नजर इन दर्जन अफराद पर पड़ी जो बैरकों के बाहर राहदारी में नाराजन थे। ये कौन है? रशीद जरगर ने पूछा। इसकी नजरें एक दुबले पतले से बुजुर्ग पर जम गई थी जिनकी छोटी सी सफेद दाढ़ी बहुत बावकार थी, जिन पर कराकुली टोपी बहुत सज रही थी और जिनका चेहरा चमक रहा था।
यही तो सैयद अली शाह गिलानी है। ओह, जरगो को आंखों में ठंडक सी महसूस होने लगी। और वो जो इनके बराबर खड़े हैं, गुलाम मोहम्मद सफी। मेरे खुदा, अब्दुर्रशीद जरगो को यूं लगा जैसे अल्लाह ताला ने इस पर अपनी नियमतों की बारिश कर दी हो। इन बुजुर्गों को अपनी आंखों से हट देखना इसके लिए बड़ी सआदत थी। और वो जो हाथ हिला हिलाकर कुछ कह रहे हैं, शब्बीर अहमद शाह, कांस्टेबल ने जवाब दिया, इन्हें जानते हो ना? क्यों नहीं, यही तो वादी के नौजवानों का मरकज उम्मीद है। जरगर को खून में हिद्दत सी महसूस होने लगी। फिर इसने आजम इनकलाबी को भी देखा और JKLF के इन मुजाहिदीन को भी जो भारतीय तसल्लुत के खिलाफ जिद्दोजहद का निशान थे। इसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। वो अजियत गाह में होने वाला सारा तशद्दुद इसी वक्त भूल गया था जब इसे मुजाहिदीन के पुरअज़म चेहरे नजर आए थे। मुअज़्ज़िज़ सामईन हज़रात, ये दास्तान अभी जारी है, बाकी वाक़ियात अगली किस्त में। देखते रहिए उर्दू दास्तान। अल्लाह हाफिज़।